हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल पूजा अंकित ब्लॉग्स। और मैं फिर अगेन एक चैलेंजिंग वीडियो लेके आई हूँ, स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 2। क्योंकि मेरे पास बहुत सारे मैसेज आ रहा था कि मैडम का स्नीजिंग नहीं हुआ, बस सर का स्नीजिंग हुआ। तो ओनली मैडम का वीडियो चाहिए स्नीजिंग और नोज़ ब्लोइंग। तो नोज़ ब्लोइंग तो शायद मेरा ना हो, बस मेरी नोज़ ही आ सकती है। आईज टीयर ब्लोइंग ज़रूर हो सकता है। तो बने रहो आप लोग मेरे वीडियो में। मैं ये वीडियो बनाने जा रही हूँ, देखते हैं इस वीडियो में मेरे को स्नीज आती है कि नहीं आती है। सो अगर मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करो आप लोग मेरे वीडियो को। तो बढ़ते हैं हम अपने वीडियो में। और आज पेपर लेके आई हूँ, सो हम इसको रोल करते हैं और बढ़ते हैं हम अपने वीडियो में आगे। तो गाइस चलते हैं हम अपने फर्स्ट राउंड में। 1, 2, 3, let's go! सेकेंड राउंड मैं 5 टाइम करूँगी दोस्तों प्लीज। और आगे देखेंगे हो पाएगा तो करेंगे, बट 5 टाइम मेरा है, मैं करूँगी। ओके, सेकेंड। पूरा गीला हो गया। छी, क्या क्या करवा रहे हो आप लोग मुझसे? छी बेटो, रुमाल। थर्ड राउंड। बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है भाई। सर पे दर्द हो गया यार, इससे तो सर्दी हो जाएगा। थर्ड फोर्थ राउंड। गाइस लास्ट राउंड, इसके आगे मुझसे नहीं होगा, बीमार हो जाऊंगी मैं गाइस। लास्ट राउंड, फर्स्ट राउंड। थैंक यू गाइस, मैंने कर दिखाया। आई एम विनर। शायद ये होती तो मैं लूजर होती, बट आई एम विनर। तो गाइस आप लोग को कहने पे मैंने स्नीजिंग चैलेंज किया, मेरे से हो नहीं रहा था बट मैंने किया कैसे भी करके। और मेरे को गुदगुदी हो रही थी नाक में, फिर भी मैंने किया। नोज़ ब्लोइंग थोड़ा थोड़ा सा हुआ, बट टीयर ब्लोइंग बहुत ज़्यादा हुआ भाई, बहुत ज़्यादा हुआ। तो गाइस बने रहो आप लोग मेरे वीडियो में। मेरे वीडियो को अगर अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करो आप लोग मेरे वीडियो को। और गाइस अगर आप लोग को कोई भी अगर चैलेंज करवाना है तो मुझे कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट करो,
हम वो चैलेंजिंग वीडियो ज़रूर लाएंगे आप लोगों के लिए, आज कल 2 दिन बाद, 2 दिन लेट, लेकिन हम वो वीडियो लाएंगे ज़रूर। सो गाइज थैंक यू सो मच हमको इतना सपोर्ट करने के लिए, और आगे भी हमको ऐसे ही सपोर्ट करते रहो। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ आप लोगों को मिलेगी देखने के लिए। सो थैंक यू गाइज। गाइज एक और मेरा स्नीजिंग एक और मेरा वीडियो आया है, चैलेंजिंग वीडियो, टंग ट्विस्टिंग चैलेंज, से जाके वो भी देखो आप लोग। सो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट चैलेंज के साथ। सो तब तक के लिए बाय बाय।